वेलकम फ्रेंड्स, मेरे साथ में प्रभाकर है। प्रभाकर नाम है। प्रभाकर कहाँ से हो? उड़ीसा से है। प्लांटेशन का काम करता है। रिसेंटली मेरे पास आके इसने शोल्डर पेन बताया, तो शोल्डर पेन एग्जामिनेशन करने पर पता चला कि सर्वाइकल पेन है। मैंने थोड़ा सा ट्रीटमेंट किया है, रिलीज किया है, कपिंग किया है, नीडलिंग किया है, और अब मैं एडजस्टमेंट करने जा रहा हूँ। रिलैक्स, इजी, ब्रीथ आउट। या पूरी बैक टाइट है। या